तो दोस्तों, क्या आपको फनी इफेक्ट साउंड चाहिए? तो पहले क्रोम ब्राउज़र पर और यहाँ पर सर्च करेंगे, कर देंगे और ये देखिए, आप कोई भी लगा सकते हो डाउनलोड करके। डाउनलोड करना है तो इस पर क्लिक करोगे और यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ से ये नीचे वाले से ऐसे डाउनलोड कर लोगे, यहाँ से डाउनलोड हो गया। कोई भी एक ऐप ले लीजिए, जैसे मैं स्क्रीनशॉट ले लिया, तो यहाँ पर आए, कोई मैंने वीडियो तो मैंने लगाना है तो इस पर क्लिक करेंगे और मैंने जो डाउनलोड किया है देखो, ऐसे इस पर लगा देंगे।